بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں جی آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میں ہوں مرزا ارسلان اور آپ دیکھ رہے ہیں مغل زاست یوٹیوب چینل۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو دوبارہ سے اسلام آباد ہائی وے ایکسپریس وے کی اپڈیٹ کی جائے گی۔ کاک پل سے جو ہے ویڈیو کا آغاز ہو رہا ہے اور آپ کو انشاءاللہ آج گلبرگ گرین تک کا سارا پورشن دکھائیں گے۔ گلبرگ گرین میں جو گرینری ہے انٹرچینج کے ایریے میں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھائی جائے گی۔ ابھی یہ کاک پل کا پورشن آپ کو نظر آ رہا ہے، کہوٹا روڈ سے کھنا پل کی طرف جو انٹرنس والی سائڈ ہے، یہ اروات سے ایگزٹ ہو رہی ہے جو کہوٹا روڈ کی طرف، اس لوک پر کافی تیزی کے ساتھ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام چل رہا ہے۔ کافی دنوں سے یہاں پر لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے، ساتھ ساتھ مونسون چل رہا ہے اور یہاں پر کافی زیادہ گند بھی بنا ہوتا ہے، کیچڑ بن جاتا ہے عموماً، تو لوگوں کو کافی زیادہ مشکلات درپیش آتی ہیں۔ ابھی مین ایکسپریس وے کا ایریا آ چکا ہے اور یہ کاک پل سٹاپ کا ایریا ہے۔ یہاں پر لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں مین جو ایک سٹاپ بنایا جا رہا ہے، بس سٹاپ لوکل ٹرانسپورٹ کے لیے، اس پر بھی ورکنگ ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو ڈرین ورک ہے ساتھ ساتھ وہ بھی کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ریٹیننگ وال بھی بنائی جا رہی ہے ڈرینز کے ساتھ ساتھ۔ بیریئر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بن چکا ہے، جبکہ اس پورشن میں جو پلوں کے آخری کونے ہوتے ہیں ان کے اوپر ابھی کام چل رہا ہے اور دونوں پرانے پلوں کے اوپر بھی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے، اور جو اس کا ٹوٹا پھوٹا بیریئر تھا وہ توڑ کے نیا بن رہا ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں نیا پل بالکل کلیئر ہے، جبکہ پرانے پل کے اوپر ابھی ٹریفک بالکل بھی نہیں ہے، ان کو عارضی طور پہ کچھ دنوں کے لیے بند کیا گیا ہے، ان کے اوپر ابھی کام چل رہا ہے۔ دوبارہ سے اسفالٹ بھی کیا جائے گا، اس کے علاوہ وہاں پر جتنے بھی ایکسپینشن جوائنٹس ہیں وہ ڈالے جائیں گے۔ لیفٹ سائڈ پہ آپ کو تالاب نظر آ رہا ہوگا جو کہ ریور گارڈن کا ایریا ہے، ریور گارڈن کے بالکل باہر والا۔ تو یہاں پر کافی زیادہ سیلابی صورتحال بن جاتی ہے ان دنوں بارشوں کی وجہ سے، کیونکہ ہائی وے کا سارا پانی بارش کی وجہ سے اسی سائڈ پہ جا رہا ہوتا ہے۔ ابھی بھی آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں سارے کے سارے ایریا میں پانی کھڑا ہے، اور وہ گندگی کا باعث بنے گا اگر اسی طرح سے کھڑا رہا۔ مڈ کے پورشن میں گرین بیلٹ والا ایریا بھی اگر آپ دیکھیں تو اس میں کرڈ بلاکس لگانے کا سلسلہ چل رہا ہے، لائٹ پولز لگائے جا چکے ہیں، اور ابھی آپ یہ دیکھیں تو جاپان روڈ انڈر پاس انٹرچینج کا ایریا آ چکا ہے، اس کے اوپر کافی سارا کام مکمل کیا جا چکا ہے۔ ایک سائڈ کے اوپر ابھی کرڈ بلاکس لگنا باقی رہتے ہیں، جبکہ ابھی آپ یہ دوبارہ سے اگر دیکھیں یہ سروس روڈ اور لوپس کے درمیان والے ایریے میں بھی اسی طرح سے پانی کھڑا ہے، کیونکہ بارش ہوئی ہے تو اس وجہ سے یہ پانی کی یہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ ابھی ڈرینز بھی یہاں پر مکمل طور پہ حرکت میں نہیں آئی ہیں۔ انڈر پاس کے بالکل نیچے والا پورشن پہ ابھی بھی کام رہتا ہے، اور یہ جو جوائنٹس ڈالے جائیں گے یہاں پر سروس روڈ اور اس راؤنڈ اباؤٹ کو، اس کے اوپر بھی کام رہتا ہے۔ یہاں پر بھی آپ کو کٹ بلاکس نظر آ رہے ہیں جو کہ لا کے رکھے گئے ہیں اور ابھی ان دنوں میں لگا دیے جائیں گے۔ یہ پانی کا دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا بڑا تالاب بنا ہوا ہے، اور یہاں پر درختوں کا کافی زیادہ نقصان ہونے کا اندیشہ ہے، لگاتار مونسون میں یہاں پر اسی طرح سے پانی کھڑا رہا ہے، اور اگر اسی طرح سے یہ پانی کھڑا رہا تو یہ جتنے بھی درخت آپ کو نظر آ رہے ہیں لیفٹ سائڈ پہ سوان گارڈن اور ریور گارڈن کے بالکل باہر، یہ سارے کے سارے جل جائیں گے، ان کی جڑیں کھوکھلی ہو جائیں گی۔ انتظامیہ سے گزارش ہے کہ اس پانی کا کوئی نہ کوئی حل نکالا جائے اور یہ پانی یہاں سے آؤٹ کیا جائے تاکہ درختوں پہ کوئی اس طرح کا اثر نہ پڑے۔ آگے چل کے ایک قبرستان بھی ہے، وہ بھی مکمل طور پہ جو ہے وہ ڈوبا ہوا ہے سوان گارڈن کے گیٹ کے باہر، اس کے چاروں اطراف میں پانی کھڑا ہے اور کچھ قبریں بھی پانی کے اندر ہی ہیں۔ یہاں پر کچھ پورشن میں فنشنگ ورک رہتا ہے، اور ابھی 14 اگست کو یہ مقام مکمل کیا جانا تھا، لیکن ابھی مزید اس پر ٹائم لگ جائے گا، لیکن دیکھتے ہیں کہ افتتاح ہوتا ہے یا کیا سچویشن بنتی ہے۔ کومنٹس میں کچھ بھائی حضرات پوچھ رہے تھے کہ یہ جو بس چلائی جائے گی الیکٹرک بس یا جو بھی بلو بسیز یہاں پر چلیں گی ہروات سے پیمس ہاسپٹل یا بلو ایریا تک، تو 14 اگست کو کیا ان کا بھی افتتاح ہونا ہے؟ تو فی الحال اس کے بارے میں کوئی خاص انفارمیشن نہیں مل سکی، جیسے ہی اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن آئے گی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ابھی نیول انکریج انٹرچینج کراس کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میں پہنچ چکا ہوں بالکل، یہ جو بنڈر پل ہے یہاں پر، یہاں پر ٹریفک ایک سائڈ پہ ابھی چل رہی ہے، اور اس پل کے اوپر بھی
लेंटर वगैरह जो है वो डल रहे हैं, डेस्क स्लैब्स बनाई जा रही हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अब दो गार्डर्स बकाया रह गए हैं जो कि इंशाल्लाह कल तक लॉन्च कर दिए जाएंगे, इसी हफ्ते के अंदर गार्डर्स लॉन्च कर दिए जाने थे जो कि इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएंगे। इसके ऊपर बैरियर वगैरह भी बन रहा है और बाकी जितना भी पेंडिंग काम है इस पुल का वो इंशाल्लाह आपको क्लियर नज़र आएगा। अभी ये गार्डर्स लॉन्च करने की तैयारी हो रही है और सख्त गर्मी में, मानसून में पता है आपको गर्मी भी शदीद हो जाती है जब धूप निकलती है, तो यहाँ पर लेबर जो है वो मसरूफ़ है दिन के टाइम। अल्लाह पाक इनके रिस्क में भी आसानी फरमाए। बाकी कुछ लोग कमेंट्स में नाराज़ हो रहे थे पिछली वीडियो में कि आपने वो जो वीडियो लगाई थी रिंग रोड के इंटरचेंज तक आपने जाना था रवाद से लेकर, लेकिन वो मैंने मिड में जाके आगे इंटरचेंज के करीब ख़त्म कर दी, तो वो थोड़ी सी पुरानी वीडियो है कोई दो हफ्ते पहले की, मैंने इस वजह से वो अपलोड की थी कि रोड की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। वो वीडियो डाली भी सिर्फ मैंने इसी वजह से थी कि काफ़ी सारे लोग जीटी रोड के बारे में भी रिक्वेस्ट करते रहते हैं जो रोज़ाना सफ़र करते हैं या जिनको काफ़ी ज़्यादा जीटी रोड पे मुश्किल हैं, वो कहते हैं कि यहाँ पर भी थोड़ी सी वीडियो बना लिया करें जीटी रोड के ऊपर भी, ताकि यहाँ पर जो लोगों को मसले मसाइल हैं वो कम हो सकें। तो मैंने इस हिसाब से वो वीडियो बनाई थी कि आगे रिंग रोड का इंटरचेंज है और मुस्तकबिल में जब इस पर रश बढ़ जाएगा जीटी रोड पर इंटरचेंज की वजह से, काफ़ी सारे लोग जब एयरपोर्ट की तरफ जाने के लिए रिंग रोड को इस्तेमाल करेंगे तो लोगों को काफ़ी मुश्किल होगी और रिंग रोड के इंटरचेंज तक कम अज़ कम इस पैच को बन जाना चाहिए। तो वो मैंने उस वजह से वीडियो अपलोड की थी। इंशाल्लाह अगले आने वाले दिनों में दोबारा से आपके लिए रिंग रोड की वीडियोस आएंगी। बारिशों की वजह से वीडियोस अपलोड नहीं हो रही हैं, पूरी कोशिश है इंशाल्लाह अगले दिनों में जो है एक चक्कर लगाऊं और आपके लिए कुछ वीडियोस बनाऊं। बाकी कुछ लोग कमेंट्स में भी नाराज़गी का इजहार करते हैं, तो उनसे गुजारिश है कि आप लोग डिस्क्रिप्शन में भी व्हाट्सएप नंबर दिया होता है या वीडियो में भी ऊपर के किसी जगह पे जो है आपको व्हाट्सएप नंबर जो है नज़र आता है, आप उस पर कॉन्टेक्ट कर लिया करें। इसके अलावा भी आपको मैं अगर ये दिखाता चलूँ तो PWD रेलवे लाइन के ऊपर जो पुल बन रहा है उसका काम चल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक एक्सकेटर आपको नज़र आ रहा है, शावर जिसे कहते हैं, ये जो है रोड का कुछ हिस्सा उखाड़ रहा था जो कि कम्पैक्ट किया गया पिछले दिनों, दोबारा से इसकी टेस्टिंग होगी। इसके अलावा ये कंक्रीट पेविंग आपको नज़र आ रही है, कंक्रीट का एक फर्श डाला गया है थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर, फिर अभी दोबारा से मेन जो कोर्स होता है कंक्रीट पेविंग का मशीन के साथ वो किया जाएगा। अभी ये मैनुअली इन्होंने हाथों के साथ ही थोड़ा बहुत जो होता है कंक्रीट कोई तकरीबन तीन चार इंच वो किया गया। अभी आप इस पुल के ऊपर अगर आप देखें तो फिनिशिंग अभी भी चल रही है, कोई 4-5 दिन पहले भी मैंने वीडियो अपलोड की थी इसकी, तो इसके पर कोई ख़ास अभी पेशरफ नहीं हुई। इसके अलावा यहाँ पर अर्थवर्क काफ़ी हद तक क्लियर हो चुका है, अभी मज़ीद भी यहाँ पर अर्थवर्क किया जाना है। सारी की सारी ट्रैफिक अभी दूसरी साइड पे और यहाँ पर ट्रैफिक के मसले बने हुए हैं। तो आज आपको सीधा मैंने लेके जाना था गुलबर्ग तक, तो अभी उधर चलते हैं। ये वाला आप गैप देख सकते हैं पुलों के दरमियान कितना अभी गैप है, हालांकि आप दूसरा जो बंडर पुल है उसमें और काक पुल में देखें तो इतना ज़्यादा गैप आपको नहीं नज़र आता, यहाँ पर आप समझ नहीं आती किस वजह से इतना गैप है इस एरिया में। इसके अलावा यहाँ पर अर्थवर्क रहता है दूसरी साइड के ऊपर, ये काफ़ी दिनों के बाद मैंने आपको अपडेट किया है इस साइड से। तो आज आगे चल के आपको PSO का फ्यूल स्टेशन भी दिखाते हैं, इसकी भी सेल जारी है। ये सामने आप जगह जगह पे देख सकते हैं इश्तहार यहाँ पर इनके लगे हुए हैं पैनाफ्लेक्स। PSO का जो फिलिंग स्टेशन था वो ओपन हो चुका है, वो भी मैं आपको चल के दिखाता हूँ, क्योंकि अगर आप रवाद से आते हैं एक्सप्रेस वे पर तो आगे चल के एक DHA के पास अटक फ्यूल स्टेशन है, पेट्रोल पम्प है। इसके अलावा आगे चल के आपको PWD में एक पेट्रोल पम्प मिलता है, बाकी आगे काफ़ी सारे मतलब लंबे एरिया में जो है आपको कोई भी एक्सप्रेसवे पे लेफ्ट साइड के ऊपर पेट्रोल पंप नहीं मिलता था इस्लामाबाद शहर की तरफ जाते हुए। तो अभी एक और पेट्रोल पंप का यहाँ पर इजाफा हो चुका है, जबकि दूसरी साइड पे आप अगर रवाद की तरफ जाएं तो लोहबेरवान और आगे चल के इसी तरह से लोहबेरवान के बाद कोई भी पेट्रोल पम्प नहीं था रवाद तक, तो अभी एक पम्प जो है वो बनाया जा रहा है जो कि काक पुल के करीब है। अभी लेफ्ट साइड पे कोरंग टाउन वाली एंट्रेंस साइड है, यहाँ पर भी एक बस स्टॉप बनाया जाएगा, उसके लिए वर्किंग चल रही है। तो ये एक्सप्रेसवे का ऐसा पोर्शन है जो सबसे पहले मुकम्मल हो गया था काफ़ी टाइम से, और यहाँ पर भी काफ़ी सारा अभी काम रहता है। तो जगह जगह पे आपको जश्न आज़ादी के हवाले से जो लोगों ने झंडे वगैरह रखे हुए हैं वो भी नज़र आ रहे होंगे, जगह जगह पर लोगों ने अपने स्टॉल्स लगाए हुए हैं। तो जश्न आज़ादी आप लोगों को मनाना चाहिए, हमें भी मनाना चाहिए, ये मुल्क हमारा है। इसके अलावा भी आप ये देख सकते हैं PSO का पेट्रोल पंप फ्यूल स्टेशन जो कि मुकम्मल हो चुका है, इसके स्वाड वगैरह क्लियर है और ये लाइट्स आप देख सकते हैं और मुकम्मल सारा का सारा एरिया जो है इसका हो चुका है ओपन।
लेफ़्ट साइड के ऊपर आपको एक मार्किंग नज़र आ रही है, बिल्कुल साथ ही इसकी ये पेट्रोल पंप। तो माशाल्लाह से काफ़ी अच्छी लोकेशन पे ये बना है, और अभी मेरी टक्कर होने लगी थी कार के साथ, बच गया अल्हम्दुलिल्लाह। अभी यहाँ से वापस जा रहा हूँ मैं बाहर की तरफ, भी आप ये व्यू देख सकते हैं पेट्रोल पंप का, अभी यहाँ पर काम चल रहा है। तो इंशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा ये खूबसूरत एरिया होगा मुस्तकबिल में, जिस तरह से आपको गुलबर्ग वाला एरिया नज़र आता है, इसी तरह से ये पेट्रोल पंप भी उसी तरह से नज़र आएगा। यहाँ पर कारोबारी सरगर्मियाँ भी मज़ीद बढ़ेंगी। तो यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम वगैरह मुकम्मल हो गया था, और इस एरिया में ये जो कंक्रीट पेविंग है काफ़ी जगह से ख़राब हो रही है, हालांकि इसको बने हुए इतना ज़्यादा अरसा नहीं हुआ। और ये वाला जितना भी एरिया है, यहाँ पर बस स्टैंड नहीं बने थे जब ये बन गई थी रोड, तो अभी यहाँ पर कुछ पोर्शंस में साथ साथ बस स्टैंड पर भी वर्किंग चल रही है, वो इंशाल्लाह बनाए जाएंगे। पुराना जो पुल है इस पर एस्फाल्ट उखाड़ी गई थी, अभी दोबारा से इस पर एस्फाल्ट की जानी है, तो देखते हैं फिर इस पर कब एस्फाल्ट होगी। तो ये सर्विस रोड के तौर पर सुना था यूज़ होगा, यहाँ से एक सर्विस रोड होगी जो कि आगे गुलबर्ग ग्रीन्स के इंटरचेंज से कनेक्ट होगी, सीधी आगे ये जो पेट्रोल पंप मैंने आपको दिखाया है यहाँ तक आएगी, आगे कुरंग के साथ उसको मिलाया जाएगा। तो ये देखते हैं मुस्तकबिल में कब ये कोई बनती है सर्विस रोड। तो आज की वीडियो जो है गुलबर्ग ग्रीन्स पे हाक एंड होगी, गुलबर्ग ग्रीन्स इंटरचेंज, इससे आगे जो है कोराल चौक आ जाएगा, वहाँ से इस्लामाबाद एक्सप्रेस पे 5 रो है, और यहाँ तक तकरीबन जो है टी चौक से लेकर यहाँ तक 4 रो। और ये आप देख सकते हैं गुलबर्ग इंटरचेंज की खूबसूरती, माशाल्लाह से सबसे खूबसूरत जो इंटरचेंज है इस्लामाबाद का वो गुलबर्ग वाला है। अभी यहाँ पर सफाई का इंतज़ाम भी आप देख लें, काफ़ी सारी फैमिलीज शाम के टाइम यहाँ पर आई होती हैं, अभी तो दोपहर का टाइम है, कोई बंदा आपको नज़र नहीं आ रहा, तो यहाँ पर आके लोग बैठे भी होते हैं, उसके बावजूद यहाँ पर घास बिल्कुल क्लियर है और गंदगी वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। किसी किसी पोर्शन में थोड़े बहुत शापर नज़र आ रहे थे पड़े हुए, लेकिन यह है कि आवाम को भी चाहिए कि अगर इंतज़ामिया आपके साथ तावन कर रही है, आपको यहाँ पर बैठने दे रही है, तो आप उनके साथ तावन करें और गंदगी बिल्कुल भी ना फैलाएँ, क्योंकि अगर आप किसी और सोसाइटी में जाएं हाउसिंग स्कीम में या इस तरह से, तो आपको घास के ऊपर बैठने नहीं दिया जाता, सिर्फ इस वजह से ये कि वो ख़राब ना हो, लेकिन यहाँ पर आपको किसी भी किस्म की रोक रुकावट नहीं होती, आप आके यहाँ पर इंजॉयमेंट कर सकते हैं, फैमिली के साथ बैठ के टाइम गुजार सकते हैं। तो शाम के टाइम यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रश बना होता है। तो आज की वीडियो को फिर यहीं पर क्लोज़ करते हैं इसी इंटरचेंज पर, बाद में कभी इंशाल्लाह आपको गुलबर्ग ग्रीन्स वाला सारा एरिया भी दिखाएँगे। मिलेंगे इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में, उस टाइम तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।